يا حسين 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 يا حسين حسين حسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول المسدد والمصطفى الأمجد أبي القاسم المصطفى محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هذا حسين فاعرفوه. عزیزان گرامی، آپ حضرات کی خدمت میں ایک بار پھر چند معروضات لے کر حاضر ہوئے ہیں. عنوان ہے کربلا شناسی، معرفت کربلا، کربلا کی پہچان. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور ایسے وقت میں فرمایا جب سارے اصحاب موجود تھے، ان کے درمیان آپ نے فرمایا، اشارہ کرتے ہوئے کہ ھذا حسین فاعرفوہ، یہ حسین ہے، اسے پہچان لو. رسول اسلام کا یہ جملہ ظاہراً بہت ہی چھوٹا ہے، دو چار لفظ اس کے اندر ہیں، اگرچہ بہت چھوٹا لیکن مفاہیم کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر اس کے اندر موجود ہے. رسول نے کسی محدود زمانے کے لیے یہ جملہ ارشاد نہیں فرمایا ہے کہ صرف جو اس وقت وہاں پر افراد موجود تھے وہاں کے لیے ہو، وہاں کے لوگوں کے لیے ہو، ایسا نہیں تھا، بلکہ آخری دنیا کے آخری انسان تک کے لیے یہ جملہ ہے کہ وہ بھی حسین کو پہچاننے کی کوشش کرے، پہچانے. یہ عربی لفظ ہے، عربی گرامر کے اعتبار سے یہ فعل امر ہے، اور فعل امر حاضر کا جمع کا صیغہ ہے کہ ھذا حسین فاعرفوہ، تم سب، تم لوگ. اب یہ تم لوگ جو ہے اس کا دائرہ بہت ہی وسیع ہے. رسول کے سامنے صرف جو اصحاب بیٹھے ہوئے تھے، یہ خطاب صرف ان سے نہیں تھا، وہ لوگ صرف مخاطب نہیں تھے، بلکہ مخاطبین کی تعداد انکاؤنٹیبل ہے، ان کو شمار کرنا مشکل ہے. یعنی آخری انسان تک یہ پہچاننا ہے کہ حسین کیا ہیں، ان کو پہچاننا ہے، ہر انسان کو پہچاننا ہے. اور فعل امر ہے یہ لفظ فاعرفوہ ہو، اور فعل امر یہاں پر جو ہر قرینے سے خالی ہے، مجرد عن القرائن، ہر قرینے سے خالی ہے، لہذا یہ فعل امر جو ہے وجوب پر دلال کرتا ہے کہ ہر انسان پر واجب ہے کہ انسان حسین کو پہچانے، ان کی معرفت حاصل کرے کہ حسین کون ہے. چلیے عزیزو، عنوان ہے کربلا شناسی، تو ہمیں حسین کو پہچاننا ہے، یعنی کہ کربلا کو پہچاننا ہے. کربلا حسین کی وجہ سے وجود میں آئی، حسین کربلا گئے تھے، اصل مسئلہ یہی ہے. تو یہ وہ حسین ہے جس نے ایک ایسی کربلا بنائی کہ جہاں پر ایک وقت میں مصیبت اور بے چینی کی اور پریشان کر دینے والی ایک ایسی جگہ تھی کربلا،
कि जहां पर किसी का रुख पाना आसान नहीं था, इतनी मुसीबतें, इतनी परेशानियां, ऐसी हालत में हुसैन करबला गए। उन परेशानियों को देखते हुए, जबकि हुसैन को मालूम था ये सारी परेशानियां मौजूद हैं और ऐसे आलम में हुसैन करबला जा रहे हैं कि साथ में बच्चे भी हैं, साथ में औरतें भी हैं, साथ में ज़ईफ अफराद भी हैं, ऐसे लोगों को साथ में लेकर जाना बेहतर न था? जैसा कि मदीने में बहुत से लोगों ने रोका, ए नवासे रसूल, आप करबला मत जाइए, आप इराक़ की तरफ रुख न कीजिए। मगर मौला हुसैन की जो निगाह देख रही थी वो कोई नहीं देख रहा था। कुरान की आयत है कि इन्नमाल उसरे युसरा, हर परेशानी के बाद जो है सुकून है, चैन है, इत्मीनान है। मौला हुसैन जानते थे कि करबला जाऊंगा तो परेशानियां बहुत हैं, मुश्किलात बहुत हैं, मुसीबतें बहुत हैं, हर तरफ खतरा ही खतरा है। जैसा कि हुसैन ने कहा कि अगर मैं सांप के बिल में भी छुप जाऊं तो तब भी मुझे यजीद छोड़ने वाला नहीं है, मुझे कत्ल करके रहेगा, क्योंकि मैंने बैत से इनकार कर दिया है। अब जब हुसैन ने बैत से इनकार कर दिया तो सारी मुसीबतों को बर्दाश्त करना होगा, और हुसैन देख रहे थे, अगरचे हाल हाल में अगरचे इमाम के लिए मुसीबतें बहुत थी, फैलन हजारों मुसीबतें हर तरफ थीं, लेकिन हाल के आईने में इमाम मुस्तकबिल को देख रहे थे कि हाल तो मेरा बहुत ही मुश्किल ज़दा है, हाल मेरा बहुत ही मुसीबत ज़दा है, हाल मेरा बहुत ही परेशान ज़दा है। फ़ेलन इमाम के लिए मुश्किलात बहुत थीं, लेकिन इमाम जानते थे कि एक ऐसा वक्त आने वाला है कि जिस वक्त मेरे अल्लाह का दीन, दीन इस्लाम बिल्कुल फूले फलेगा, शजरे इस्लाम उसके अंदर हरी हरी पत्तियां निकल आएंगी, शजरे इस्लाम में फूल निकल आएंगे और उस फूल से पूरी कायनात में खुशबू महकेगी। अजीजों, हम करबला से बहुत कुछ सीख सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि मौला हुसैन ने इतनी परेशानियां उठाएं, इतनी मुसीबतें उठाएं, हम इस इमाम के फ़ेल से हम खुद सीख सकते हैं कि हम छोटी छोटी परेशानियों को बड़ी न समझें। हम अगर कोई काम शुरू करते हैं और थोड़ा मुश्किल पेश आती है तो हम उस काम को छोड़ देते हैं, तो ये हमें नहीं सीखना है। दूसरी बात कि हमें करबला से क्या लेना चाहिए, हमें करबला से क्या लेना चाहिए और क्या नहीं लेना चाहिए। हम जब करबला की ज़ियारत करने के लिए जाते हैं मौला हुसैन के रोज़े की, तो वतन में लोग कहते हैं कि चचा हमारे लिए कफन लेके आएगा, भाई हमारे लिए कफन लेके आएगा, हर कोई कफन की तमन्ना करता है, हमारे लिए कफन है, तस्बीह है, सजदगाह है, या और भी चीज़ें मुख्तलिफ हमारे लिए लेके आएगा, लेकिन हर कोई कफन लेने की ख्वाहिश करता है, कफन लेकर आया जाए। तो यहाँ पर मेरा एक सवाल है आप सबसे, गौर कीजिए, आप फिक्र करें कि हमें करबला से क्या लेना है। क्या करबला में सिर्फ कफन मिलता है वहां पर? क्या करबला में सिर्फ तस्बीह मिलती है वहां पर? क्या करबला में सिर्फ सजदगाहें मिलती है या और भी कुछ वहां पर मौजूद है? ये सारे माद्यात सामने की चीजें हैं, क्या इसके अलावा भी कोई चीज है? अगर ये सारी चीजें अच्छी हैं, सजदगाह भी अच्छी चीज है, कफन भी बेहतर है, लेकिन क्या इसके अलावा भी और कुछ चीज़ है करबला में जिसे हम ले सकते हैं, ला सकते हैं? हाँ जी, तो है ना, क्यों नहीं। उसका जवाब ये है कि करबला से हम ये चीज़ ले सकते हैं कि करबला में हुसैन ने अपने रिश्तेदारों के साथ किस तरह से सलूक किया। करबला में एक भाई दूसरे भाई से कितनी मोहब्बत करता है, हमने देखा करबला में कि एक चचा अपने भतीजे से कितनी मोहब्बत करता है, हमने करबला में देखा कि एक माँ अपने बच्चे की किस तरह तरबियत करती है। ये सारी चीज़ें हमारे सीखने के लिए हैं। करबला में तरबियत किस तरह औलाद करनी है, करबला में सिले रहमी किस तरह करना है,
करबला में दोस्ती किस तरह निभाना है, करबला में अपने रिश्तेदारों के साथ किस तरह से पेश आना है, ये करबला से हम ले सकते हैं। सिर्फ कफन ही नहीं, सिर्फ सजगा ही नहीं, ये सारी चीज़ें हम करबला से ले सकते हैं अजीजों। तो हमें चाहिए कि हमें हम करबला से वो चीज़ लें कि जो हमें बहुत ही ज़रूरत है। अजीजों, मैं एक सवाल का जवाब देना चाहता हूँ। वो सवाल ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनकी शहादत का अजीम मकसद क्या है? आखिर इमाम करबला गए क्यों? क्या वजह थी कि इमाम चले गए करबला? इतनी मुसीबतों को बर्दाश्त करने के लिए, इतनी परेशानी को बर्दाश्त करने के लिए इमाम करबला चले गए, जबकि ज़रूरत नहीं थी बच्चों को ले जाने की, मगर इमाम अपनी निगाह से देख रहे थे, इल्म इमामत से देख रहे थे कि आइंदा क्या होने वाला है, जो कोई देख नहीं पा रहा था। तो सवाल ये यहाँ पर कि इमाम करबला गए क्यों? वो कौन सा मकसद था, वो कौन सा हदफ था, वो कौन सी बात थी जो इमाम करबला इतनी सारी मुसीबतों को बर्दाश्त करने के लिए गए इमाम? उसका जवाब यह है कि ज़ियारत अरबईन में हम हर साल अरबईन पर इस ज़ियारत को पढ़ते हैं। क्या जुमला इमाम फरमाते हैं कि वबदल मुहजतहु फीक लियस्तनकिद इबादक मिनल जहाल व हैरत दलाल। मासूम फरमाते हैं कि इमाम का जो मकसद था करबला जाने का, वो ये था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने आप को खुदा की राह में कुर्बान करके लोगों को जहालत और गुमराही से बचा लें। इसलिए कि जहालत एक ऐसी चीज़ है कि जिसकी वजह से पूरी दुनिया में फसाद फैला हुआ है, हर मुल्क में फसाद फैला हुआ है, हर मुल्क में कत्ल व गारत, ज़ुल्म व सितम इस जहालत की वजह से है। इस जहालत को ख़त्म करने के लिए इमाम हुसैन सलाम ने अपने आप को कुर्बान किया, अपने बच्चों को कुर्बान किया, अपने असहाब को कुर्बान किया, अहले हरम की चादरें देना पसंद किए इमाम ने। सारी मुसीबतें बर्दाश्त की इमाम ने सिर्फ और सिर्फ कि लोग जहालत के दलदल से निकलकर बाहर आ जाएं, गुमराही से निकलकर बाहर आ जाएं। इसी जहालत से हर सितम हो रहा है, इसी जहालत की वजह से घर घर में दुश्मनियाँ, भाई भाई में दुश्मनी, ख़ानदान में दुश्मनी, गलत फहमियाँ जहालत की वजह से। अगर जहालत न होती तो आज दुनिया में न जुल्म होता, न फसाद होता, न कहीं पर ऐसा कोई फसाद, न कोई कुछ नहीं होता। इसलिए इमाम ने अपने आप को इन मुसीबतों में डालकर चाहा कि मैं किसी तरह से अपने नाना की उम्मत को बचा लूँ ताकि वो जहालत के दलदल में न फंसे। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में और भी दूसरे मारूज़ात लेकर हाजिर होंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।